أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز طلبة وطالبات آج کا موضوع ہے عقیدہ آخرت. عقیدہ آخرت اسلام کی بنیادی عقائد میں سے ایک عقیدہ ہے. اس پر ایمان رکھے بغیر ہم نہ دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہیں نہ آخرت میں. اسی پر ایمان رکھیں گے یقینی بات ہے ہم اس دنیا میں رب کائنات کی رضا مندی کے لیے ہم ان کے بتائے ہوئے طریقے پر اور آپ کے مبعوث شدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق عمل کریں گے تو یقیناً اس کا صلہ رب کائنات ہمیں آخرت میں جنت کی شکل میں اور جنت میں اپنے دیدار کی شکل میں دکھائیں گے. یہ اسی صورت میں ملیں گے جب ہم آخرت پہ یقین رکھیں گے, آخرت پہ اعتماد کریں گے کہ ایک نہ ایک دن اس کائنات نے فنا ہونا ہے, ہر ذی روح نے ختم ہونا ہے, حتیٰ کہ پہاڑ ہو, دریا ہو, آسمان ہو, زمین ہو, سارے کے سارے کو اللہ اپنے انداز میں لپیٹ لیں گے. اور خاص کر انسان اور جن جو مکلف ہے, جن کو اپنے اعمال ان اپنے عبادات کے لیے پیدا کیا گیا ہے, ان کا حساب کتاب ہوگا وہاں پہ. تو دنیا میں اگر ہم نے اس محاسبے کا یقین رکھتے ہوئے کچھ نہ کچھ کیا ہے تو یقینی بات ہے وہاں پہ ہمیں کاٹنے کو ملے گا. اگر ہم نے دنیا میں اس کو ایک فرسودہ نظام سمجھ کے یا فرسودہ خیالات سمجھ کے کچھ نہیں کیا ہے تو وہاں پہ ہمیں ندامت اور افسوس کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوگا. تو سب سے پہلے میں آپ کو آخرت کے لفظی معنی کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں. آخرت آخر سے ہے, آخر سب سے بعد میں آنے والی چیز کو کہا جاتا ہے. اس کے بعد کوئی اور چیز آخر میں ہے ہی نہیں. اس لیے عالم تین طرح کے ہیں, ایک عالم دنیا ہے اور ایک عالم برزخ ہے, پھر ایک عالم آخرت. جو سب سے آخر میں آنے والی چیز ہے وہی عالم آخرت ہے. تو قبر کی زندگی کو عالم برزخ کہا جاتا ہے اور عالم دنیا یہی عالم جس میں ہم زندگی گزار رہے ہیں. تو آخرت کی لفظی معنی سب سے بعد میں یا آخر میں آنے والی چیز. اور اس کی اصطلاحی مفہوم یعنی انسان مرنے کے بعد اس کے جسم سے اس کا روح الگ ہو جاتا ہے, روح نہیں مرتا. پھر ایسا بھی دن آئے گا کہ قیامت برپا ہوگی اور ہر روح کو اس کے جسم میں داخل کر کے دوبارہ زندہ کر کے اسے حساب کتاب لیا جائے گا. جس طرح کہتے ہیں نا قرآن, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. جو بھی معمولی سے نیکی کی ہے وہ اس دن دکھائے جائیں گے, اور جو بھی بدی برائی کی ہے وہ اس دن دکھائے جائیں گے. تو یہی حساب و کتاب ہوں گے اور ہر ایک اس کے کیے کا جزا یا سزا دے گا, اور جزا والوں کو اللہ جنت میں داخل کریں گے, سزا والوں کو جہنم میں داخل کرے گا. یہ عقیدہ آخرت ہے, یہی عقیدے کی اصطلاحی تعریف ہے, یہی عقیدے کا مفہوم ہے. اس کے بعد جس عالم میں ہم رہ رہے ہیں اسے دنیا کہا جاتا ہے. تو دنیا کے دو معنی ہیں, ایک دنیا دنا سے لیا گیا,
दना के मानी है कयामत के मुकाबले में ये सबसे करीब तरीन चीज़ है। आप देखें कोई माँ के पेट से ही मर जाता है, कोई बाहर आके मर जाता है, कोई बचपन में मर जाता है, कोई जवानी हासिल करके मर जाता, कोई बुढ़ापे होके मर जाता। मरना तो ही है, और आखरत के मुकाबले में दुनियावी जिंदगी मुख्तसर तरीन जिंदगी है, मुख्तसर तरीन जिंदगी। इसलिए इस जिंदगी को या इस दुनिया को दना या सबसे करीब तरीन चीज कहा गया है। और दूसरा माना दना दुनिया अदना से लिया गया, अदना हकीर तरीन चीज, अदना हकीर तरीन चीज। ये दुनिया आखिरत के मुकाबले में इसकी कोई हैसियत नहीं, ये सबसे हकीर तरीन चीज है। जो इस दुनिया के साथ जी लगा कर बैठोगे, आखिरत के लिए कुछ नहीं कमाओगे, तो वहां पे अफसोस और नदामत के अलावा कुछ हासिल नहीं होगा। अब वहां पे वो तमन्ना करेगा, काश कि मेरे पास जो कुछ हो मैं तेरे रास्ते में खर्च कर डालूं, मैं बेशक वहां कसमपुसी की जिंदगी गुजार लूं, गुर्बत की जिंदगी गुजार लूं, मगर यहां मैं कामयाबी चाहता हूं। मगर उसकी ये हसरत ये तमन्ना उस दिन उसके कोई काम में नहीं आएगा। अल्लाह फरमाता है तूने दुनिया में मुझे भूल डाला है, आज मैं तुझे भूल डालूंगा, उसका ठिकाना जहन्नम होगा। तो दुनिया क्या है, सबसे हकीर तरीन चीज है। इसके बाद आखिरत के मुकाबले में कुरान मजीद की तालीमात क्या है, आपको बोर्ड पे मैंने तीन नुकात लिख दी हैं। उनमें से एक है इंसान की दुनियावी जिंदगी आखिरत की जिंदगी का पेश खेमा, यानी इस दुनिया में इंसान को वजूद में लाया, जिन को वजूद में लाया तो किस गरज के लिए लाया है, कि अल्लाह ही की इबादत कर लें, अल्लाह ही की इताअत कर लें, उसके भेजे हुए रसूल की फरमुदात पे अमल कर लें, आप पे नाजिल शुदा किताब कुरान मजीद की तालीमात पे अमल कर लें। क्यों? इसलिए ये चीजें, इसका समरा, इसका फल हमें अल्लाह आखिरत में अता करेगा। जिस तरह सूरह ज़ारियात में अल्लाह ने वाज़ह तौर पर फरमा दिया, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, मैंने इंसानों और जिन्नों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया गया। और इसी तरह की हदीस है, अद दुनिया मज़रुल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है, इन दुनिया में अगर आपने कुछ बोया है तो वो उस दिन जब आप इस दुनिया को छोड़कर चले जाएंगे आपको दोबारा जिंदा करके हिसाब किताब आपसे लेंगे, वहां आपको आपका समरा मिल जाएगा, तो वहां फसल आपको मिल जाएगा। तो लिहाजा दुनियावी जिंदगी आखिरत की जिंदगी का पेश खेमा है, यानी इस दुनिया में आपने तगो दो की, मेहनत की, मशक्कत की, परेशानियां बर्दाश्त की रबी कायनात की रजा की खातिर, तो यकीनी बात है उसका सिला आपको क़यामत के दिन बेहतरीन नियामतों की शक्ल में मिलेंगे। हमारे पास जिंदा मिसाल है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आपने रबी कायनात की कलमे की बुलंदी के लिए, अल्लाह पे ईमान लाने के लिए, आपके नबी होने के एतराफ करवाने के लिए जगह जगह पे तबलीग की, तो आपको बहुत से मसाए मुश्किलात का सामना करना पड़ा। एक ही मिसाल मैं आपको दे देता हूँ, ताइफ जाते हैं, आपने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहो, उन्होंने उसके कहने के यानी आपके उस कलमे के इकरार करने के बजाय आप पे पत्थर बरसा के चेहरा मुबारक जख्मी कर दिया। आप अंदाजा लगाएं एक नबी के चेहरा मुबारक जख्मी करना उसका जुर्म क्या था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का इकरार कर लें, दुनिया में भी कामयाबी हासिल होगी आखिरत में भी। तो उन्होंने आपका चेहरा मुबारक जख्मी कर दिया, मगर आप हिम्मत नहीं हारते हैं, उनके लिए बद्दुआ के बजाय दुआ कर लेते हैं, और यही लोग दार इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं,
और ऐसे नामवार शख्सियात इन्हीं में से पैदा हुए हैं जिन्होंने सिंध को फतह कर दिया, पाक मुल्तान तक इस्लामी झंडा गाड़ दिया गया। तो आपने समझा ये मसाइब ये मुश्किलात आर्जी हैं, इसका सिला अल्लाह मुझे आखिरत में देगा। इसलिए आपने कहा कुन फिर दुनिया कान्ना गरीब सबीली, दुनिया में मुसाफिर की तरह रहो, ये अजनबी बन कर रहे हैं। मुसाफिर रास्ते में कोई जायदाद नहीं बनाएंगे और अजनबी शख्स परदेश में कोई जायदाद नहीं बनाएंगे, क्यों? उन दोनों को पता है हमारा ठिकाना ये नहीं है, ठिकाना कहीं और है। उस अवधि ठिकाने के हुसूल के लिए वो दुनिया में तगदो करेंगे, मेहनत करेंगे। इसके बाद दूसरे नंबर पे हर चीज अपनी अलहदा अलहदा उम्र रखती है। कुल शैफानिन वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, हम में से हर मुसलमान का यह अकीदा है कि हर एक ने इस दुनिया को छोड़ के जाना है, ख्वा वो इंसान हो, जिन हो, चरन हो, परन हो, जानवर हो, जो कुछ भी हो, सब ने इस दुनिया को छोड़ के जाना है। अब उनमें से कुछ मुकल्लफ हैं जिनको दुनिया में कुछ अमाल करके दिखाना होगा और कुछ गैर मुकल्लफ हैं, उन्हीं में इंसान हैं, जिन हैं। जो मुकल्लफ हैं वो अल्लाह के एतात फरमाबरदारी के लिए अल्लाह ने पैदा किया है। तो जब ये अकीदा हमारे पास हो कि हमने इस दुनिया को एक न एक दिन छोड़ के जाना है, तो हम उस अबदी जिंदगी के हुसूल के लिए मेहनत करेंगे। कहते हैं कि क़यामत के दिन इंसान जब मरने के बाद उनमें दोबारा रूह डाल देंगे, दोबारा जिंदा करेंगे, और इसी तरह पहाड़ को राई के दाने के बराबर उड़ा दिए जाएंगे और समुद्र के पानी को भी खुश कर देंगे, आसमान को खिड़की की पर्दे की तरह सिमेट लिए जाएंगे, चटियल मैदान बना देंगे और इंसान का अमाल का हिसाब किताब होगा। तो हर चीज ने इस दुनिया को छोड़ना है। शायर कहता है लाख रुके जाने वालों को रुके रहते नहीं, खुद ही चुपके से चले जाते हैं, किसी को कुछ कहते नहीं। यानी हर एक ने जाना है, हर एक मंजिल मुस्तकिल मंजिल आखरत है, वो जिंदगी अबदी जिंदगी है। और इसी तरह अरबी शायर कहता है लिकुल शैन इज़ा माता मा नुकसान फला युगारू बितुजिलेश इंसान, कहते हैं हर इंसान का हर चीज का उरूज के बाद जवाल आ जाता है। ए लोगो, ऐश परस्ती में पड़ जाएं तो कहें ऐसा ना हो कि अपने आप को धोखा दे के आखिरत को भूल डालें। तुमने इस दुनिया को छोड़ के जाना है, ख्वाहो जिस नियमतों में तुम मुब्तला हो, इसलिए कि हमने इस दुनिया को छोड़ना है और हर एक ने इस दुनिया को छोड़ के अल्लाह के यहाँ हिसाब किताब के लिए अपने आमाल नामे पेश करना है। सूरह आराफ में कई जगहों पे है والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون। उस दिन इंसान के अमल नामे तोले जाएंगे, जिसके अमल नामे बारी होंगे उसको कामयाब करा देंगे। अल्लाह कहेगा ओके, आज मैंने तुझे कामयाब करार दिया गया है, मेरे जन्नत में दाखिल हो जाओ। उदखुलुहा बिसलामिन आमिनीन ला खौफुन अलैकुम वला अंतुम तहज़नून, मेरे जन्नत में दाखिल हो जाओ अमन और सलामती के साथ, तुम पर किसी किस्म का कोई खौफ, कोई परेशानी, कोई गम नहीं होगा। ये उन लोगों के लिए मिलेंगे जिन्होंने आखिरत को दुनिया पे तरजीह देके, आखिरत की कमाई को तरजीह देके आखिरत के लिए बहुत कुछ किया हो। और जिनके अमल नामे हल्के होंगे वो मुंह लटकाए हुए फिरेंगे और ऐसे लोगों को अल्लाह नऊज़ बिल्लाह जहन्नम में डाल देंगे, अल्लाह में बचाए। इसके बाद
तीसरे नंबर पे दुनिया के निज़ाम के खात्मे के बाद दूसरा निज़ाम आ जाता है, जिस तरह सूरतुल ज़िलज़ाल में है, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अथक़ालहा व क़ाला इंसानु मा लहा। यहाँ बाज़ उलमा ने कहा तीन नफ़े होंगे, इसराफ़ील तीन सूअर फूंकेंगे, एक पे ज़िलज़िला आएंगे, दूसरे पे क़यामत बरपा होंगे, तीसरे पे हर रूह उसके जिस्म में दाखिल होके कब्रों से उठ के माशर मैदान की तरफ अपने आमाल नामे अपने हिसाब किताब पेश करने के लिए आएंगे। तो क्या है, ये दुनिया का निज़ाम यकसर ख़त्म होगा और दूसरा निज़ाम आएगा जिसे आखरत के निज़ाम कहा जाता है, वो अबदी ज़िंदगी है, लाफानी है। कहते हैं अल्लाह ताला मौत को जन्नत के बाहर ला के ज़बह कर देता है, कहता है बनना इंसान और जिन, आज की बात तुम पर किसी किस्म का कोई मौत नहीं आएगा। अब वो अबदी ज़िंदगी जिसके हुसूल के लिए इंसान ने दुनिया में कुछ किया है, यकीनी बात है वहाँ भी उसको खुशी होगी, मसरत होगी और ख़ुशी की मारे वो घूमेंगे फिरेंगे, कहेंगे अपने अजीज अकारिब से हाउ करो किताबिया, आओ मेरा अमल नामे पढ़ लें, आज अल्लाह ने मुझे सरखुरू कर दिया है, कामयाबी अता की है। वो किस वजह से हैं, मैंने दुनिया में रब की रजामंदी के लिए जो मुझसे हो सकता था वो अमल बजा लाया, आज अल्लाह ने उस अमल के सिले में मेरे लिए जन्नत और जन्नत में तरह तरह की नियामतें तैयार कर रखा। वो खुशी की मारे आगे घूमेंगे फिरेंगे, उस दिन जो खुशी उसको हासिल होती है इससे पहले कभी हासिल नहीं हुआ होगा। इसके बाद यहाँ पे आ जाते हैं मुनकिरीन आखिरत कौन लोग थे, इनकी शुभात क्या थे, फिर इन पर रद्द किस तरह की जाती है, हर एक में वजाहत करके आपको बता दूंगा। सबसे पहले मुनकिरीन आखिरत मुशरिकीन मक्का थे, मुशरिकीन मक्का वो आखिरत के मुनकिर थे। एक दफा कहते हैं अबू जहल कोई हड्डी हाथ में लेता है और मजलिस में ले जाके लोगों को दिखाता है, लोगों देखो ये हड्डी है, बोसदा हो चुका है, इसमें लहम कुछ भी नहीं है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता है कि इस पे हड्डी पहना के दोबारा जिंदा करोगे, क्या ये मुमकिन है। सारे के सारे मजलिस के लोग हंस पड़ते हैं। तो उनका ये अकीदा था कि इंसान मरने के बाद दोबारा जिंदा नहीं करेगा। एक उनकी शुभात क्या थे, दलील है वो कुरान, उनके अल्फाज को कुरान ने जिक्र किया है, मन युहिल इज़ाम वहिय रमीम, ये हड्डियां जो बोसदा हो चुके हैं इनको कौन जिंदा करेगा। एक और में है वकालू और उन्होंने कहा मुशरिकीन मक्का ने, अइज़ा ज़ललना फिल अर्ज़, हम जमीन में मिट जाएंगे, रिजा रिजा हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, अइन्ना लफी खल्क़िन जदीद, क्या हमें नए सिरे से दोबारा पैदा करेंगे, ये नामुमकिन है। ये उनकी शुभात है। और इसी तरह वो कहते हैं इन हिया इल्ला हयातुन दुनिया वमा नहनु बिमबूसीन, हमारी यही दुनियावी जिंदगी है, यही सब कुछ है, हम दोबारा हमें उठाए नहीं जाएंगे। इसलिए जो आखिरत पे उनका यकीन नहीं है, अकीदा नहीं है, वो दुनिया में तरह तरह की ज्यादतियां कर लेते हैं, जुल्म कर लेते हैं, वो समझते हैं यही दुनिया हमारे लिए दारुल करार है, इसी में जो कुछ करना है कर लें, लोगों की पैसे लूट लें, लोगों की जायदाद छीन लें, लोगों पे जुल्म ज्यादा करें, लोगों की कंपनियां लूट लें छीन लें, ताकि हम ठाट बाट की जिंदगी गुजार लें। इस तरह वो अपने गलत ख्यालात में गुम होते हैं, नहीं एक न एक दिन इस दुनिया को हमने छोड़ के जाना है। और इसका रद्द क्या किया, अल्लाह फरमाता है वहुवल्लज़ी यब्दाउल खल्क़ा सुम्मा युईदुहु, वो वही ज़ात है
जिसने तुझे पहली मर्तबा पैदा किया है वो दूसरी मर्तबा भी तुझे पैदा ही करेगा। इससे मुराद क्या है, जब इंसान जिसका वजूद ही नहीं था तो परवरदिगार ने उसको वजूद में लाया, उसको शक्ल सूरत दी, इसके बाद उसको मार देते हैं, फिर कब्रों से दोबारा अल्लाह उसको जिंदा करेगा। इसके बाद दूसरी दलील उनकी शुभात के रद पे, कुल युहयी अल्लज़ी अंशाहा अव्वल मर्रतिन व हुवा बिखल्क़िन जदीद, कह दो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो वही जात है जिसने पहली मर्तबा तुझे पैदा किया है वो दूसरी मर्तबा भी तुझे पैदा करेगा नए सिरे से, यानी बिखल्क़िन जदीद। नए सिरे से मतलब ये है कि उसी जिस्म में रूह डाल के दोबारा उसको जिंदा करके अल्लाह उनसे हिसाब किताब लेगा। इसी तरह नीचे वाली जो आयात है इसमें का, कैफ तकफुरून बिल्लाह व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम ثم يميتكم ثم يحييكم ثم اليه ترجعون, तुम कैसे अल्लाह का इनकार करते हो जिसने तुम्हारी अदम से वजूद में लाया है, यानी तुम्हारा वजूद ही नहीं था, तुम्हारे कोई नाम निशान भी नहीं थे, तो परवरदिगार ने तुझे वजूद में लाया, फिर तुमको मार देता है, फिर तुझे दोबारा अल्लाह जिंदा कर लेता है, यानी अल्लाह के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं। आप देखें एक इमारत है जिसको इब्तदाई तौर पे बनाने के लिए मुश्किल है, उसके लिए इंजीनियर नक्शा तैयार करके उनकी बुनियादों में मजबूत सरिया या सीमेंट वगैरह डाल के उसको तैयार कर लेता है, जब यही इमारत गिराने पे आ जाता है, आसानी से गिरा लेते हैं, तो एक आम मजदूर भी उसी बुनियाद पे पत्थर रख के दोबारा उसकी तामीर कर ले तो कोई मुश्किल उसके लिए पेश नहीं आ जाते हैं। तो इसी तरह हर चीज की इब्तिदा मुश्किल है, मगर रब कायनात इंसान की गैर मौजूदगी में अदम मौजूदगी में उसको वजूद में लाया है, तो उसको मार के उसी जिस्म में दोबारा रूह डालना रब कायनात के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं है। वो दोबारा पैदा करेगा और हर एक से उसके किए का जजा या सजा जरूर देगा, हर एक के अमल का हिसाब किताब लेके जो कुछ उन्होंने कमाई है उस कमाई की नौयत को देख के अल्लाह या जजा दे देगा या सजा देगा। तो अल्लाह हमें जब तक हमारी सांस में सांस है हमें अल्लाह की रजामंदी के लिए रब कायनात की जन्नत के उसूल के लिए और जन्नत में रब कायनात की दीदार देखने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात पे मुकम्मल तौर पे अमल करते इस दुनिया से जाने की तौफीक दे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।